जिन लोगों को खांसी और बलगम रहती है उनके लिए एक आसान रेमेडी बताते हैं, जिसे बनाने के लिए नंबर 1 आप 1 कप नीम गर्म पानी लें। नंबर 2 आधा लीमू काट के उसका जूस लें। नंबर 3 1 से 2 चम्मच शहद के लें। नंबर 4 एक बड़ा चम्मच जैतून का तेल लें और नंबर 5 1/4 छोटा चम्मच सिनेमन या दालचीनी का लें। आप शहद और दालचीनी को नीम गर्म पानी में मिक्स कर लें, बाद में बाकी चीजें डाल के उसे पी लें। बेहतर है आप इसको कुछ दिन रोजाना सुबह खाली पेट इस्तेमाल करें। इससे आपकी म्यूकस और बलगम खत्म होने के अलावा और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे।